बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं बुलाऊंगा स्टूडेंट हाफिज़ा महवश जुल्फ़कार वल्द मोहम्मद जुल्फ़कार। जी बेटा शाबाश, आपका एक ही टेस्ट हुआ है बेटा इससे पहले? ठीक है, क्या स्कोर था? 26। तो बेटा अभी कम है, कोशिश करेंगे और ये इम्प्रूव हो जाना चाहिए। एक सवाल मैंने आपसे पूछना है, मुझे आप ये बता दें इन पेज किस कंपनी ने बनाया है? यस 1994 में कंसेप्ट सॉफ्टवेयर नामी कंपनी ने इसको बनाया। ठीक है बेटा, अगर आप रेडी हैं तो बैठ जाएं और टेस्ट जो है वो अपना दें। यस जी, यस बेटा, सिर्फ मुझे 2-3 मिनट लगेंगे और ठीक है, फिर मैं आ रहा हूँ, आपके पास ही आ रहा हूँ। ये आखिरी टेस्ट है। मुस्कान बेटा, अगर आप आज टेस्ट नहीं देंगी तो फिर कब टेस्ट देंगी? मुझे डेट बताएं। अगले हफ्ते 20 को मत ठीक है, आपका पूरा बैच इंशाल्लाह जो है वो अगले हफ्ते तक हो जाए आप रेडी। छुट्टियाँ वही ना कि छुट्टियाँ जो है वो फिर पीछे ले जाती हैं हमें। हाँ ठीक है बेटा, कोई बात नहीं। ट्वेंटी 24 जो है वो स्कोर है आपका। 37 मिस्टेक्स 2 मिनट 41 सेकंड्स के अंदर ये बोर्ड कंप्लीट हुआ। ठीक है बेटा शाबाश। स्कोर जो है वो वहीं तक है जो पिछली जो है वो क्लास के अंदर था हमारा, या पिछले टेस्ट के अंदर था। कोशिश करेंगे ये इम्प्रूव होना चाहिए। ठीक है शाबाश, ठीक है जी, थैंक यू।